જય હિન્દ ગુજરાતી સ્ટડી એજ્યુકેશન ચેનલમાં તમારા દરેકે દરેક મિત્રોનું હાર્દિક સ્વાગત છે તો મિત્રો આજે આપણે વિડીયોમાં જોઈએ ધોરણ અગિયાર છે મિત્રો વિષય મિત્રો હિન્દી છે અને હિન્દી વિષયની અંદર વાર્ષિક પરીક્ષા મિત્રો બે હજાર ચોવીસની પરીક્ષા છે અને બે હજાર ચોવીસમાં મિત્રો જે તમારે ગદ્ય અને પદ્યની અંદર મિત્રો એક એક વાક્ય મિત્રો જે પ્રશ્ન પૂછાવાના છે તો એક એક વાક વાક્ય મિત્રો જેટલા બી પ્રશ્નો મિત્રો પૂછાય આપણે બધા કંબાઈને એક વિડીયોમાં જોઈન કર્યા છે તો વિડીયો પૂરેપૂરો જોજો કે જેથી કરીને તમને પૂરેપૂરા માર્ક્સ મળી શકે અને મિત્રો વેરી મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ પ્રશ્નો છે जी आप आईएमबी प्रश्न ये मुको प्रयत्न करें तो वीडियो पूरी पूरेपूर जोजो तो शुरुआत करिए अपनी विडियो मित्रों तो टोटल प्रश्न मित्रों एक समावेश करें तो वीडियो पूरी पूरा जोजो शुरुआत कर अपने वीडियो प्रश्न एक समक्ष कि जगत के लोग किस पर जल्दी विश्वास करते हैं तो जगत के लोग झूठी बातें करने वाले लोगों पर जल्दी विश्वास करते हैं जो ये प्रश्न अपने बीजो जो प्रश्न बीजो प्रश्न बीजो कि हिंदू और मुस्लिम आपस में क्यों लड़ते हैं तो हिंदू और मुस्लिम आपस में लड़ते हैं क्योंकि वे ईश्वर के बारे में सच्चाई जानने की कोशिश नहीं करते करिए। चर्चा कि अंतकाल में कौन सा, अंतकाल में में कौन लोग पछतावा करते हैं तो माया में लिप्त गुरु से मंत्र लेने ले, लेने वाले शिष्य स्वयं तो डूबते ही है गुरु को भी ले डूबते हैं और अंत में पछतावा करते हैं अगला प्रश्न हिंदू लोगों की क्या पहचान है तो मूर्ति पूजा माला छापा और तिलक है हिंदू लोगों की पहचान है लेखक ने विश्व वंद्य व्यक्ति कैसे कहा है तो लेखक ने विश्ववेंद्य व्यक्ति लेखक ने गांधी जी को विश्ववेद्य व्यक्ति कहा है बापू का बिस्तरा बापू का बिस्तरा किन वस्तुओं से निर्मित है तो बापू का बिस्तरा खचूर की चटाई एक गद्दा और खादी से निर्मित थे तो दोस्तों अब प्रश्न मित्रों एक एक वाक्य में अच्छा बराबर तो है तो आगे विडियो जो रहो मित्रों तुम विडियो गमे तो लाइक जरूर थ करता रहो तरी एक लाइक थी मित्रों मोटिवेशन मोटिवेशन मत रह तो हिंदुत्व हिंदुत्व के नाम पर किसने अनर्थ किया तो हिंदुत्व के नाम पर बापू के तो हत्या ने नथुराम गौडसे ने अनर्थ किया था जो प्रश्न अपने आगे चर्चा करिए अंतिम दिनों में अंतिम दिनों में बापू की सेवा कौन करता था तो अंतिम दिनों में बापू की सेवा राजकुमारी अमृत कौर कौन करती थी राजकुमारी अमृत कौर करती थी जो प्रश्न पड़े आगे थक जाने पर बापू किसके सहारे बैठते थे तो थक जाने पर बापू एक बड़े तकिए के सहारे बैठते थे पुरानी चीज़ों के पुरानी चीज़ों के पक्ष में कविता में कवि ने किन चीज़ों के मदे मदेनजर पर अपनी बात कही है तो पुरानी चीज़ों के पक्ष में कविता में कवि ने उन चीज़ों के मददेन जब अपनी बात कही है कि जो पुरानी होकर भी हर वक्त काम आती रहती है वो बात कही है बीमार पड़ने पर आज भी क्या क्या काम आता है तो बीमार पड़ने पर आज भी दादी के घरेलू नुस्खे क्या दादी के घरेलू नुस्खे काम आते हैं कुछ पुरानी चीजों के पक्ष में आधुनिकता की परिचायक कौन सी चीजें हैं तो कुछ पुरानी चीजों के पक्ष में झूठ और सच अहिंसा विनम्रता और कुछ पुरानी समझदारियों जैसी चीजें आधुनिकता की परिचारक परिचायक है कभी राजेश जोशी कौन कभी राजेश जोशी कौन सी चीज स्मृतियों में शेष रहने की बात कहते हैं तो कभी राजेश जोशी थोड़ी सी टीस और थोड़ी सी मिठास स्मृतियों में शेष रहने की बात कहते हैं स्मृति की तीव्रता स्मृति की तीव्रता कैसे प्रकट होती है तो स्मृति की तीव्रता शास्त्रों के अनुशीलन अनुशीलन और पुस्तकों के स्वाध्याय से प्राप्त होती है विस्मृति का वरदान कैसे मिलता है तो विस्मृति का वरदान संतों के सत्संग और विराग के अनुष्ठान से मिलता है चंद्रशेखर आजाद किन गुणों के पोषक थे चंद्रशेखर आजाद जीवन की पवित्रता सामाजिक निर्मलता वैयक्तिक उज्ज्वलता तथा नैतिक उच्चता जैसे गुणों के पोषक थे लेखक ने किन व्यक्तियों घटनाओं और परिस्थितियों का धन्य माना है तो लेखक ने उन व्यक्तियों घटनाओं और परिस्थितियों को धन्य माना धन्य मानता है कि जिनकी अमिट छाप क्षणों का श्रृंगार है चंद्रशेखर आजाद को साहित्यकार कैसे अमर बना सकते हैं तो साहित्यकार चंद्रशेखर आजाद पर उपन्यास कहानियाँ और काव्य की रचना करके उन्हें अमर बना सकते हैं मेहनत से कमाया हुआ एक पैसा किसके ज़्यादा मूल्यवान है मेहनत से कमाया हुआ एक पैसा मुफ्त में मिले हंडे से अधिक मूल्यवान है बालक को पाठशाला से क्या सबक लेना चाहिए तो बालक को पाठशाला से बलों के साथ बला और बोरों के साथ टेढ़ा बनने के सबक लेना चाहिए बालक को किस पर पूर्ण विश्वास बनाए रखना चाहिए बालक तो को अपने ख्याल और अपनी सूझबूझ पर पूर्ण विश्वास बनाए रखना चाहिए दूसरों के साथ बालक को कैसा व्यवहार करना चाहिए तो बालक को अच्छे के साथ अच्छा करें और टेढ़ के टेढ़ों को सबक सिखाना चाहिए बालक को किसके सावधान रहना चाहिए बालक को किससे साधा रहना चाहिए तो बालक को चाटुकारों से साधा रहना चाहिए लेखक तेजी से दिल्ली क्यों पहुंचना चाहते थे तो लेखक देश से दिल्ली पहुंचना चाहते थे क्योंकि वह पहुँच कर उन्हें गाड़ी पकड़नी थी रात के अंधेरे में कुछ लोगों के हाथों में क्या था तो रात के अंधेरे में कुछ लोगों के हाथों में मसाले थे क्या था मसाले थी जो प्रश्न आपने आगे चर्चा करिए नारा लगाकर किसान किसान किसमें डर पैदा करते थे तो नारा लगाकर किसान अपने प्रतिद्वंदियों में डर पैदा करने चाहते थे महादेश हिंदुस्तान सबके लिए क्या है तो महादेश हिंदुस्तान सबके लिए भारत माता है हम भारत माता के जय बोलते हैं तो किसकी जय बोलते हैं हम भारत माता की जय बोलते हैं तो हम उनकी जय बोलते हैं जो भारत माता में रहते हैं शिवजी का धनुष तोड़ने वाले को शिवजी का धनुष तोड़ने वाले को परशुराम किसके समान अपना शत्रु कहते हैं तो शिव का धनुष तोड़ने वाले को परशुराम सहस्त्रबाहू के समान अपना शत्रु कहते हैं परशुराम का व्यक्तित्व कैसा है तो परशुराम का अत्यंत डरावना है सहस्त्र की को काटने वाले अस्त्र का नाम क्या था तो सहस्त्र भुजाओं को काटने वाले अस्त्र का नाम था परशु यानी फरसा था परशुराम परशुराम के पर्शुराम के अग्नि को बढ़ते देखकर कौन शीतल कौन शीतल वचन बोलता है तो परशुराम के क्रोध रूपी अग्नि को बढ़ते देखकर श्री राम शीतल वचन बोलते हैं महतों की टोली किसी टोली महतों की टोली पेट्रोमैक्स खरीदने के लिए पैसे का इंतजाम कैसे हुआ तो पिछले पंद्रह महीने से दंड जुर्माने से इकट्ठे हुए पैसों से महतो टोली में पेट्रो पेट्रोमैक्स खरीदने के लिए पैसे का इंतजाम हुआ था औरतों की मंडली में गुलरी क्या कर रही थी तो औरतों की मंडली में गुलरी काकी घोषी का गीत गुनगुना रही थी रुदल शाह बनिए की दुकान से क्या खरीदा गया तो रुदल शाह रुदर शाह बनिए की दुकान से तीन बोतल किरासीन तेल खरीदा गया पेट्रामैक्स के बारे में जाति के लोगों की क्या समस्या थी तो पे, पेट्रोमैक्स के बारे में जाति के लोगों की यह समस्या थी कि उन लोगों में से कोई उसे जलाना नहीं जानता था आदमी ने जिंदगी को अमर बनाने के लिए क्या किया तो आदमी ने ज़िंदगी को अमर बनाने की चाह हमेशा से रही है और उससे लिए वह हमेशा प्रयत्न करता रहता है आदमी ने जिंदगी को मन बनाने के लिए पहाड़ काटें चट्टानों पर अपने संदेश खोदें ऊंचे पत्थरों में के खंभे खड़े किए और तांबे पित्तल के पत्रों पर लेख अंकित किए अजंता के चित्रों की नकल कहाँ मिलती है तो अजंता के चित्रों की नकल चीन के तुंगहुआंग और श्रीलंका के सिमरिया की पहाड़ी दीवारों पर मिलती है यशोधरा ने बुद्ध को भिक्षा में क्या दिया तो यशोदरा ने बुद्ध को भिक्षा में अपना पुत्र राहुल दिया अजंता गुफाओं का निर्माण कब शुरू हुआ था तो अजंता गुफाओं का निर्माण ईसा से करीब दो दो सौ साल पहले शुरू हुआ था रहीम के अनुसार बड़ा कौन है तो रहीम के अनुसार जैसे श्री कृष्ण ने सुदामा का भला किया था उस प्रकार गरीबों का भला करने वाला बड़ा है दीप के दृष्टांत के द्वारा क्या कहना चाहते हैं तो कवि दीप का दृष्टांत द्रश्टान्द के दृष्टांत देकर यह समझते हैं कि किस तरह दीपक जलने से घर में उजाला और बुझने से अंधेरा हो जाता है उसी तरह अगर पुत्र अगर अच्छा हुआ तो परिवार को आनंदित करता है और अगर कपुत्र निकला तो परिवार की प्रतिष्ठा का नाश करता है कवि के अनुसार दिनबंधु कौन है तो कवि के कवि ने ईश्वर को दिनबंधु कहा है कवि कहते हैं कि जो दिनों में मतलब कि गरीबों की, की सेवा करता है वही दिन बंधु है कवि ने किन लोगों को पशु से भी बदतर बताया है तो कवि कहते हैं कि हिरण जो एक पशु है वह भी आवाज से घिंच कर आपना तन देता है परंतु तो जो लोग किसी के ऊपर हिंजने पर भी उसे कुछ भी ना दे वह पशु भी उसे भी बदतर है हेमा अपनी मौके घर क्यों चली गई थी तो हेमा का पति दिलीप हेमा की सहेली के साथ सिनेमा देखने गया गया था इसलिए हेमा रुठकर अपनी मौके घर चली गई थी बिजली के लैंप किस भाव से प्रकाश डाल रहे थे तो बिजली के लैंप निष्काम और निर्विका निर्विकार भाव से प्रकाश डाल रहे थे दिलीप को समीप खड़ा देख लड़के ने क्या कहा तो दिलीप को समीप खड़ा देख कर लड़के ने कहा कि एक एक पैसे में एक एक डेरी लड़की की मौत बाबू के यहाँ क्या काम करती थी तो लड़की के माँ बाबू के घर चौका बर्तन करती थी प्रलय की घटाओ का क्या अर्थ है तो प्रलय की घटाओ का अर्थ है कि ऐसा भयंकर वातावरण जिसमें आगे बढ़ना मुश्किल हो जाए हमें पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए क्या करना चाहिए तो हमें पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए हिम्मत से बहादुरी से जीने के लिए कदम मिलाकर चढ़ने के लिए तैयार रहना पड़ेगा क्षणिक जीत या दीर्घ हार से कभी क्या तात्पर्य तो क्षणिक जीत या दीर्घ हार से कभी का तात्पर्य है कि हमें मामूली जीत पर ज्यादा खुश नहीं होना चाहिए और हारने पर लंबे समय तक निराश होकर अपना धैर्य नहीं गंवाना चाहिए यात्री का देह क्या है तो यात्री का देह है कि सब कुछ लोग यात्री का ध्येय अपना सब कुछ त्याग करके प्र, प्रगति के पथ पर आगे बढ़ते रहने रहने का है परोपकार के लिए हमें जीवन को कहाँ गलाना जलाना होगा तो परोपकार के लिए हमें जीवन को वहाँ गलना जलाना होगा जहाँ सैकड़ों आहुतियों की दी जा रही हो वहाँ पर स्त्री नन्हे स्त्री नन्हे पौधे को क्या उखाड़ फेंकना चाहती थी तो स्त्री को इस बात में साजिश नजर आती है स्त्री को लगता है कि वह पौधा लगाकर उसकी जमीन हड़पने की कोशिश की जा रही है इसलिए स्त्री नन्हे पौधे को उखाड़ फेंकना चाहती थी पौधे की क्या विशेषता है पौधे की क्या विशेषता है तो पौधे की विशेषता यह है कि वह बढ़ता है लेकिन कोई बड़ा से बड़ा उसे उखाड़ नहीं सकता लेकिन बच्चे उस पर पौधे को आसानी से उखाड़ सकते हैं सुबुराव ने क्या खेल किया तो सुबुराव ने एक दिन में समुद्र बनाया था और उसके तट पर मंदिर बनाया था और उसका नाम रखा था मीनाक्षी टेम्पल आखिर में औरत क्या करना चाहती थी तो आखिर में औरत उखड़े हुए पौधे को मुन्नी के हाथ से लेकर अपने हाथों से जमीन में लगा देना चाहती थी जो प्रश्न आपने आगे चर्चा करिए पौधा किसका प्रतीक है दूसरे प्रश्न से कि पौधा किसका प्रतीक है तो पौधा राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है इस एकांकी से हमें क्या संदेश मिलता है तो इस एकांकी से हमें यह संदेश संदेश मिलता है कि अपने देश की विविधता में एकता का संदेश मिलता है कवित्री किन्हें बाघ बाज लोग कहते हैं तो कवित्री समाज में रहने वाले गरीब लाचारों और परिश्रमी लोगों को बाज लोग कहती है जो श्रम करके मुश्किल कार्य भी कर दिखाते हैं लेकिन समाज में उनका कोई महत्व नहीं है बाज लोग किसे आशिष देते हैं तो बाज लोग अलाव में जलती हुई और लड़ाके की की में ऊर्जा देने वाली आग को आशीष देते हैं सारी सब्जियों हार कर भी सारी बाजीयो सॉरी सारी बाजीयो हारकर भी बाज लोग कैसे रहते हैं तो सारी बाजीयो हारकर भी बाज लोग निश्चित और अलमस्त रहते हैं बाज लोग झुंड बनाकर कहाँ बैठते हैं तो बाज लोग झुंड बनाकर अलाव की चारों तरफ रहते हैं गीत गोविंद किसकी रचना है तो गीत गोविंद प्रसिद्ध कवि जयदेव की रचना है किसकी जयदेव की रचना है लेखक ने कल्पना को लेखक ने कल्पना को कैसी बाला कहा है तो लेखक ने कल्पना को या भूतनी की तरह बुरी बला कहा है रेखा गणित के प्रवर्तक कौन है तो रेखा गणित के प्रवर्तक हैं यानी कि यूक्लिड है कौन है उल्लयदीश यानी कि है। मनुष्य में सबसे बड़ी अद्भुत शक्ति कौन सी है तो मनुष्य में सबसे बड़ी अद्भुत शक्ति उसकी कल्पना शक्ति है लोगों के दिलों में पढ़ने के लिए कवि क्या कर सकता है तो लोगों के दिलों में पलने के लिए कभी शान से अपनी जान गंवाने के लिए तैयार रह सकता है मौत के भी सामने आ जाने पर क्या करना चाहिए तो मौत के भी सामने आने पर बिना डरे सिन्ना तान कर लड़ने की लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए कलम छिल जाने पर कभी क्या करेगा तो कलाम छिल जाने पर भी कभी अपने खून से गीत लिख लिखता रहेगा मुसीबत में भी किस तरह हंसते रहना चाहिए तो मुसीबत में भी मदमस्त बनकर हंसना रहना हंसते रहना चाहिए लेखक कौन सी कहावत कई बार सुन चुके थे तो उत्तम खेती मध्यम चाकरी भीख निदान यह कहावत लेखक कई बार सुन चुके थे इस कहावत का मतलब है कि सबसे उत्तम व्यवसाय खेती है मध्यम व्यापार है नौकरी निम्न कुटी का कार्य है और भीख सबसे निष्कृष्ट है लेखक को बीच और खाद खरीदने कहाँ जाना पड़ा तो लेखक को बीज और खाद खरीदने बीज गोदाम और शहर जाना पड़ा था लेखक ने बाजार लेखक ने बाजरे को क्या क्या समझा तो लेखक ने बाजरे को आदमी और छायादार पेड़ समझा कभी कौन सी बात बताना चाहते थे तो कभी जो सच हो और जो सारे शहर के हित में हो वह अपने मन में की, अपने मन की बात बताना चाहते थे कभी किस व्यवस्था को खत्म करना चाहते थे तो कभी निष्ठुर जाति व्यवस्था को खत्म करना चाहते थे स्त्रियों की राह किसने रोक ली थी तो स्त्रियों की राह किसी मूर्ख व्यक्ति ने रोक ली थी ईश्वर के बारे में संघर्ष की गुंजाइश क्यों नहीं है तो ईश्वर के बारे में संघर्ष की गुंजाइश नहीं है क्योंकि सभी जन उसी ईश्वर की स्तुति करते हैं जो समग्र ब्रह्मांड को चलाता है और पूरे विश्व में एक ही ईश्वर व्याप्त है इसलिए इस बात के लिए संघर्ष की कोई गुंजाइश ही नहीं है पठान सैनिकों ने पठान सैनिकों ने कथानायक के साथ कैसा बर्ताव किया तो पठान सैनिकों ने कथानायक के साथ मित्रतापूर्वक कैसा मित्रतापूर्वक बर्ताव किया नींद में लेखक के मुंह पर क्या गिरा तो में लेखक के मुंह पर मैना पक्षी का एक बदसूरत चूरा गिरा

કોમેન્ટ કરો તમારા મિત્રો વિડીયો શેર કરો અને છેલ્લે ચેનલમાં નવા હોય છે અને સબસ્ક્રાઈબ ન કરી હોય ને તો ગુજરાતી સ્ટડી એજ્યુકેશનને સબસ્ક્રાઈબ કરવા માટે વિનંતી છે મિત્રો આ બધા પ્રશ્નો મિત્રો જે મેં તમને આપ્યા છે એમ જ મિત્રો પદ્યમ અને મિત્રો જે એક વાક્યમાં પ્રશ્નો મિત્રો છે આમાં જ પૂછાય છે આના બારનો કોઈ પ્રશ્ન નહીં પૂછાય વેરી મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ પ્રશ્ન છે તો વિડીયો પૂરેપૂરો જોવા તમને વિનંતી છે અને આપણે એક નવા વિડીયો સાથે નવા ટોપિકમાં મળીશું ફરી ત્યાં સુધી જય હિન્દ જય ભારત બેસ્ટ ઓપ્લક